ठीक है। अब हम ब्लेंडर पे प्ले करने जा रहे हैं जी एंग्री बर्ड 2 गेम। अब हम एंग्री बर्ड 2 गेम खेलेंगे, एंग्री बर्ड 2। चलो जी भाईजान आ गए हैं। हम भाईजान छुट्टी करेंगे। अब तो भाई हमारा साथी एक और आ गया। अब हम अपने साथी के साथ इन पर हमला करेंगे। चल भी ये है कुछ नहीं हुआ। चलो कोई नहीं, साथी तो भरोसा करने साथी की करता है। ओ ठीक है। ओ एक साथी में कम बहाता है, हम सुकून ना बहाता कम। चलो जी हाँ अगली बारी इस गेम में हम इस पर हमला करेंगे। चलो जी टिशुम भाई कम हो गया ना, कम हो गया भी हो गया। इस तरह करके मैं तो गेम के अंदर 2 से मैं 3 पार्ट खेलता हूँ, 1 पार्ट के 2 ही होते हैं। तो इस तरह करके देखिए मैंने विन किया। तो अब ये देखिए आगे हम एंग्री बर्ड 2 का अगले पार्ट खेलने लगे हैं। अब अभी हमने 3 खेला था, अब हम 4 पे जा रहे हैं। 4 पे जाके प्ले किया, प्ले करके गेम स्टार्ट हो गई। तो हम खेलेंगे। तो इसके अंदर भी तो वो ही हानि है, एक वो छोटा सा कुटकू और एक रेड वाला। तो चलो देखते हैं। रेड वाले ये रॉकेट पे मारते हैं, वो चला रॉकेट का की फायदा जो उन्हें कोल फटने नहीं सी, दूर जाके फटना सी। है छोटे से ज़्यादा चल छोटा से ज़्यादा कामयाब ना हो सका इसकी छोटा नहीं। चलो ले कुछ नहीं है। अभी कोशिश की मैं मेरी मार के चेक करने वही है कि नहीं। ओ लगता है एक हुआ चांस देते हैं दे आप कम तमाम कर दें। चल आराम सुकून ना हो गया। हम शायद फिर अगला पार्ट। तो गाइस मज़ा आ रहा नहीं आ रहा क्योंकि मैं जड़ी एडी खास खेड़ता प्यार नहीं। तो चलो जी अब आगे रेड वाले में देखते हैं क्या करता है। इस पर जब क्लिक करो ना, जब बचने से पहले तो वो थोड़ा सा प्रेशर लाल वाला डालता है। और ये हमारा जो छोटा सा कुटकू है ये 3 हो जाते हैं पहले दबाने से। तो ये देखना दबाया। हाँ मैं इसको थोड़ा सा अभी 3 दबाया नहीं दबाया शायद। तो ये अब ग्रीन वाला फुल लग रहा है, कांटा लगा, कांटा बजा तो फुड़क गया। ये वाला भी। तो नेक्स्ट अब 5वां पार्ट हम अगली वीडियो में खेलेंगे। ये वीडियो ते देखो वेखने की रिस्पॉन्स आता है वीडियो का होना तो पुट्ठा रिस्पॉन्स ही है। चलो गेम एंड हूँ अगला पार्ट अगली वीडियो।